हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द टेक्नोक्रेटिक्स और मैं हूं अंबुज। तो जो प्रोडक्ट आप देख रहे हैं वो है ये बोट का रग्बी स्पीकर। जी हाँ, ये वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर है 10 वॉट का और बोट की तरफ से ये आता है। तो चलिए, जल्दी से चाकू है मेरे हाथ में तो इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये वायर टेप काफ़ी अच्छे से पैक्ड है और ये इसका आउटर बॉक्स है जिसमें कि मेरा शिपिंग एड्रेस और बिल वगैरह है और बोट की ब्रांडिंग है इसमें, बोट का ही पूरा पैकेज है। तो इसको जल्दी से चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं और उसके बाद आपको बताएंगे इसके कुछ क्विक स्पेसिफिकेशंस और फिर एक डिटेल्ड रिव्यू आपको देने की कोशिश करूँगा। और ये रखा है हमारा ब्लैक कलर का बॉक्स, ऊपर एक छोटी सी हैंगर के साथ और बोट की ब्रांडिंग है पीछे भी। जो मेन बॉक्स है हमारा एज वेल एज जो अंदर पैक्ड है बॉक्स उसमें भी। तो वाओ यार, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग में आता है। ऊपर से देखिए ट्रांसपेरेंट और ब्लैक बॉक्स है इसका और बोट की ब्रांडिंग है और रग्बी जो इसका मॉडल है वो लिखा हुआ है। काफ़ी यार डिसेंट पैकेजिंग है और देख सकते हैं यार, ये है ओवरऑल हमारा प्रोडक्ट बोट का रग्बी स्पीकर। और जो बोट के जितने भी प्रोडक्ट्स ऑडियो के होते हैं मतलब नेक्स्ट लेवल होते हैं, साउंड एकदम इमर्सिव रहती है। और बैक में इसके कुछ खास स्पेसिफिकेशंस और प्राइसिंग वगैरह मेंशन्ड है और साइड में फ़िलहाल कुछ नहीं, एक छोटी सी हैंगर है। तो जल्दी से आइए इसको भी अनबॉक्स कर लेते हैं और बॉक्स कंटेंट्स इसके देख के आपको बताते हैं। फ़िलहाल ये टेप से पैक था और लिड खोलते हैं हम लोग और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या निकलता है। तो लिड खोलते ही सबसे पहले हमारे पास एक ऑक्सिलरी केबल निकल आती है 3.5 mm टू 3.5 mm, जिससे कि आप मोबाइल में लगा के गाना प्ले कर सकते हैं। और USB A टू माइक्रो USB केबल आ जाती है हमारे पास। लेंथ ओके है, ज़्यादा अच्छी नहीं है। और देखते हैं ये हमारा आ चुका है फिज़िकल स्पीकर बोट रग्बी। और जो फिज़िकल बिल्ड है इसका प्लास्टिक बिल्ड है पूरा और रबराइज्ड फिनिश्ड है। बोट की ब्रांडिंग है और ऊपर कुछ कंट्रोल्स हमें दिए गए हैं। पीछे भी बोट की एक ब्रांडिंग है और प्लास्टिक बिल्ड में है लेकिन डिसेंट है, काफ़ी अच्छा है। और देख सकते हैं ये इसके बॉक्स कंटेंट्स हैं। फिलहाल ये है बॉक्स कंटेंट्स और अब आगे इसका साउंड रिव्यू भी करेंगे और इसको बजा करके भी देखेंगे, साउंड प्ले करके इसमें सैंपल्स। काफ़ी मतलब हैंडी लग रहा है और ऊपर एक रोप दी हुई है हमें जिससे कि हम इसको कैरी करके ले जा सकते हैं। और यहाँ पे ऑक्सिलरी पोर्ट हमें दिया हुआ है जिससे कि हम कनेक्ट करके डायरेक्ट सॉन्ग्स प्ले कर सकते हैं अपने मोबाइल से। और जो इसका कॉर्ड है इसे हम लोग हैंग कर सकते हैं कहीं भी बैग में। और बटन्स इसके काफ़ी स्मूथ और क्लिकी हैं जिससे कि हम प्ले पॉज और ट्रैक चेंज कर सकते हैं और स्विच ऑन कर सकते हैं अपने स्पीकर को। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. बड़ा इजीली ही पेयर हो जाता है हमारे मोबाइल के साथ, एंड्रॉयड हो चाहे iOS। और अब हम इसमें प्ले करेंगे कुछ ऑडियो सैंपल्स। You're now connected to Stone Rugby. Maximum volume.